फरागी को मसालेदार कीड़े खाना बहुत पसंद था। एक दिन इसने एक लाल बहुत तेज कीड़ा खाया और हिचक, जोरदार हिचकी आ गई। हिचक, हिचक, हिचक। पूरा तालाब हल गया। बतखें गिर गईं, मछलियां चक्कर खा गईं, कछुआ अल्फाल्ट गया। फरागी ने हर तरीका आजमाया, पानी पिया, सांस रोका, अल्फाल्टा, छलांगे लगाएं। कुछ ना हुआ। फिर एक नन्ही मच्छर ने आकर कहा, गाना गाओ। फरागी गाने लगा, ला अलिफ हिचक, ला अलिफ हिचक। अचानक खामोशी, हिचकियां खत्म। सब ने खुश होकर तालियां बजाईं। फरागी बोला, अब बस मसालेदार कीड़ों को अलविदा। सबक: कभी कभी छोटे मशवरे बड़े मसले हल करते हैं।